पैशांच्या बळावर क्रॉस शूटिंग करून संविधानाची हत्या केली आहे असं संजय राऊत म्हणाले संजय राऊत म्हणाले अडीच वर्षापासून महाराष्ट्रात घटनाबाह्य सरकार काम करत आहे हे सर्वोच्च न्यायालयानेही बेकायदेशीर ठरवलं आहे न्यायालयाच्या तारीख पे तारीख निर्णयामुळे क्रॉस शूटिंग करणाऱ्या आमदारांना प्रोत्साहन मिळत आहे केंद्र सरकार संविधान हत्या दिवस साजरा करत आहे परंतु महाराष्ट्रात चाललं सरकारच संविधानाची हत्या करत आहे असं ते म्हणाले काँग्रेसने कारवाई करण्याचं ठरवलं असल्यास त्यांचं स्वागत आहे पण आम्हाला संविधानानुसार न्याय हवा राज्यसभेत कोट्यावधी रुपये आणि जमीन आमदारांना दिली जात आहे हे संविधानानुसार योग्य नाही नोटबंदीनंतर भ्रष्टाचार कमी होण्याऐवजी क्रॉस वोटिंगसाठी पैसे वापरले जात असल्याचं ते म्हटले हसन मुश्रीफ यांच्या कार्यक्रमासाठी गृहमंत्री अमित शहा येत आहेत हे ढोंगीपणाचं उदाहरण असल्याचं त्यांनी सांगितलं संजय राऊत खासदार ये इसके लिए जिम्मेदार हमारी जुडिशरी हमारी न्याय व्यवस्था एक पार्टी के उम्मीदवार बनते हैं चुनकर आते हैं और दूसरे पार्टी को होड़ करते हैं क्योंकि गुप्त मतदान है, है।, है सीक्रेट होटिंग हम लगभग अढ़ाई साल से सर्वोच्च न्यायालय के सामने हमारा माथा फोड़ रहे हैं हमारे चालीस एम और शरद पवार साहब के राष्ट्रवादी कांग्रेस के चालीस एम जिसने पार्टी बदल दी है उसके खिलाफ एक पिटिशन चल रही है और जस्टिस चंद्रचूड ने कहा है कि गैरकानूनी है यह सीधा सीधा पक्षांतर विरोधी जो कानून है दल बदल कानून के खिलाफ है ये कहा है सब कुछ गैर कानून है फिर भी एक गैर संवैधानिक सरकार महाराष्ट्र में अगर कोई तो चला रहा है तो मैं मानता हूं ये संविधान की हत्या है सिर्फ इमरजेंसी का एक दिन संविधान की हत्या नहीं है और ये संविधान की हत्या देश के गृहमंत्री देश के प्रधानमंत्री न्यायालय के माध्यम से कर रहे हम अढ़ाई साल से सर्वोच्च न्यायालय के सामने ये मुद्दा लेकर खड़े हैं कि तो महाराष्ट्र में एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट सरकार केंद्र की मदद से चल रही है वो खुलेआम विधायक हो सांसद की खरीदी बिक्री परचेस डीलिंग कर रही है और हमें सिर्फ तारीख पे तारीख मिल रही तारीख पे तारीख चौदह जुलाई को एगुमेंट होने वाला था या अंतिम अब चौदह अगस्त दे दिया हर तारीख जो हमको मिलती है इस मामले में वो हर तारीख संविधान की हत्या मानता हूं और उसके लिए हमारी न्याय व्यवस्था सुप्रीम न्याय व्यवस्था देश के गृहमंत्री और इस देश प्रधान तो। के प्रधानमंत्री जिम्मेदार जिस तरह से क्रॉस शूटिंग हुआ है और जिस तरह से ज्यादा वोट इस अनकॉन्स्टिट्यूशनल असंवैधानिक सरकार को मिले हैं तो सभी ने अपने सिने पर हाथ रखकर कहना चाहिए कि मैंने किसको वोट दिया और नहीं दिया है फिर हमारे महाविकास आघाड़ी के जो साथी हैं चाहे समाजवादी पार्टी हो चाहे और भी है लोग आ? ना कांग्रेस के कांग्रेस के साथ जो बेमानी हुई है उनके लोगों ने की है उसके लिए कौन जिम्मेदार है कानून संविधान की हत्या करने वाले जो दिल्ली में बैठे हैं तो मुख्यमंत्री पद पर बैठे तुमका इस्तीफा होना चाहिए हम चालीस हमारे जो एमएलए और एनसीपी के चालीस एमएलए के खिलाफ जो हमारी पिटिशन है इसलिए है उनको डिस्कालीफाई करिए जब ये न्यायालय करेगा तभी इस प्रकार से जो गैर संविधानिक काम करते हैं विधायक उनको कहीं ना कहीं रोक लगेगी लेकिन उसके लिए इंकरेजमेंट देने का काम हमारी न्याय व्यवस्था हमारा गृह मंत्रालय और हमारा पीएमओ ऑफिस कर रहा है का संविधानिक हत्या दिवस है नोटबंदी यासाठी केली की या देशातला भ्रष्टाचार कमी होईल बरोबर ना पण या देशातला भ्रष्टाचार कमी होण्याऐवजी आज ट्रक ट्रक भरून आणि टेम्पो टेम्पो भरून नोटा या आमदार फोडण्यासाठी आणि क्रॉस व्होटिंगसाठी देण्यात आले त्याच्यामुळे नरेंद्र मोदी यांनी जे काय सांगितलं नोटबंदीमुळे भ्रष्टाचार काळा बाजार काळा पैसा कमी होईल नाही त्यांचेच लोक त्यांनीच निर्माण केलेली भ्रष्ट सरकार टेम्पो भरून भरून आमदारांना खासदारांना पैसे पाठवतात हा पैसा आला कुठून हे नरेंद्र मोदीजीने सांगावं ज्या हसन मुश्रीफ यांच्यावर ईडीने धाडी घातल्या भ्रष्टाचारी म्हणून त्या नागड्या पोपटलालांना जाऊन कोल्हापूरला तमाशा गेल्या त्या हसन मुश्रीफ यांच्या एका कार्यक्रमासाठी का देशाचे गृहमंत्री अमित शहा येत आहेत हे किती ढोंगी आणि बकवास लोक आहेत ते तुम्ही अगर कोई अरबंद नक्सल कानून जो है वो अपने विरोधियों को तकलीफ देने के लिए बहुत से कानून लाए लेकिन खुद के ऊपर नहीं चलाते लोग दवा खुद नहीं लेते वो दवा में जहर मिलाकर दूसरे को देते हैं। थैंक यू सरकार इसके लिए जिम्मेदार हमारी जुडिशरी हमारी न्याय व्यवस्था एक पार्टी के उम्मीदवार बनते हैं चुनकर आते हैं और दूसरे पार्टी को होल्ड करते हैं क्योंकि गुप्त मतदान है, है।, है सीक्रेट होटिंग हम लगभग अढ़ाई साल से सर्वोच्च न्यायालय के सामने हमारा माथा फोड़ रहे हैं हमारे चालीस एम एल और शरद पवार साहब के राष्ट्रवादी कांग्रेस के चालीस एम जिसने पार्टी बदल दी है उसके खिलाफ एक पिटिशन चल रही है और जस्टिस चंद्रचूड ने कहा है कि गैरकानूनी है यह सीधा सीधा पक्षांतर विरुद्ध जो कानून है दल बदल कानून के खिलाफ है ये कहा है सब कुछ गैर कानून है फिर भी एक गैर संविधानिक सरकार महाराष्ट्र में अगर कोई चला रहा है तो मैं मानता हूं ये संविधान की हत्या है सिर्फ इमरजेंसी का एक दिन संविधान की हत्या नहीं है और ये संविधान की हत्या देश के गृहमंत्री देश के प्रधानमंत्री न्यायालय के माध्यम से कर रहे हम अढ़ाई साल से सर्वोच्च न्यायालय के सामने ये मुद्दा लेकर खड़े हैं कि तो महाराष्ट्र में एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट सरकार केंद्र की मदद से चल रही है वो खुलेआम विधायक हो सांसद की खरीदी बिक्री परचेस डीलिंग कर रही है और हमें सिर्फ तारीख पे तारीख मिल रही है तारीख पे तारीख चौदह जुलाई को एगुमेंट होने वाला था या अंतिम अब चौदह अगस्त दे दिया हर तारीख जो हमको मिलती है इस मामले में वो हर तारीख संविधान की हत्या मानता हूं और उसके लिए हमारी न्याय व्यवस्था सुप्रीम न्याय व्यवस्था देश के गृहमंत्री और इस देश के प्रधानमंत्री जिम्मेदार जिस तरह है? से क्रॉस शूटिंग हुआ है और जिस तरह से ज्यादा वोट इस अनकॉन्स्टिट्यूशनल असंवैधानिक सरकार को मिले हैं तो सभी ने अपने सीने पर हाथ रखकर कहना चाहिए कि मैंने किसको वोट दिया और नहीं दिया है फिर हमारे महाविकास आघाड़ी के जो साथी हैं चाहे समाजवादी पार्टी है चाहे और भी है लोग हाँ? ना कांग्रेस के कांग्रेस के साथ जो बेईमानी हुई है उनके लोगों ने की है उसके लिए कौन जिम्मेदार है कानून संविधान की हत्या करने वाले जो दिल्ली में बैठे हैं जो मुख्यमंत्री पद पर बैठे उनका इस्तीफा होना चाहिए हम 40 हमारे जो एमएलए और एनसीपी के 40 एमएलए के खिलाफ जो हमारी पिटिशन है इसलिए है उनको डिसक्वालीफाई करिए जब ये न्यायालय करेगा तभी इस प्रकार से जो गैर संविधानिक काम करते हैं विधायक उनको कहीं ना कहीं रोक लगेगी लेकिन उसके लिए इनकरेजमेंट देने का काम हमारी न्याय व्यवस्था हमारा गृह मंत्रालय और हमारा पीएमओ ऑफिस कर रहा है संविधानिक हत्या दिवस है नोटबंदी यासाठी केली की लिगे या देशातला भ्रष्टाचार कमी होईल बरोबर ना पण या देशातला भ्रष्टाचार कमी होण्याऐवजी आज ट्रक ट्रक भरून आणि टेम्पो टिम्पो भरून नोटा या आमदार फोडण्यासाठी आणि क्रॉस व्होटिंगसाठी देण्यात आले त्याच्यामुळे नरेंद्र मोदी यांनी जे काय सांगितलं नोटबंदीमुळे भ्रष्टाचार काळाबाजार काळा पैसा कमी होईल नाही त्यांचेच लोक त्यांनीच निर्माण केलेली भ्रष्ट सरकार टेम्पो भरून भरून आमदारांना खासदारांना पैसे पाठवतात हा पैसा आला कुठून हे नरेंद्र मोदीजीने सांगावं ज्या हसन मुश्रीफ यांच्यावर ईडीने धाडी घातल्या भ्रष्टाचारी म्हणून त्या नागड्या पोपटलालांना जाऊन कोल्हापूरला तमाशा गेल्या त्या हसन मुश्रीफ यांच्या एका कार्यक्रमासाठी का देशाचे गृहमंत्री अमित शहा येत आहेत हे किती ढोंगी बकवास लोग कहते नक्सल कानून लाया जा रहा है जिसमें अगर कोई बोले तो ये अर्बन नक्सल कानून जो है वो अपने विरोधियों को तकलीफ देने के लिए बहुत से कानून लाए लेकिन खुद के ऊपर नहीं चलाते लोग